बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। आज उपकूल ओडिशा रे भयंकर कालबैशाखी वर्षा संभावना 15 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग 9 जिला को ऑरेंज वार्निंग। जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे पश्चिम झड़ प्रभाव में राज्यर किछि दिन हेब आकाश मेघाच्छन्न एवं किछि स्थान में झिपिझिपि वर्षा लागि रहिबा सह वज्रपातर विपद लागि रहुछि। पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार राज्य में आज वर्षा बढ़िबो। उपकूल ओडिशा रे कालबैशाखी वर्षा हेबार संभावना रहिछि। तेबे आज 15 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पानीपाग विभाग। वर्षा पवन सह होई पारे कुआपथर माड़। आसंता 22 तारिख पर्यंत सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। पानीपाग विभाग हाई अलर्ट बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति केन्दुझर बौद्ध आदि जिले में आज बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा पर संभावना नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। एही समय पवन 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर बही पारे। सेहीपरि आसंता काली कालबैशाखी नहीं सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आज राजधानी समेत यार आखपाख अंचल में मेघुआ पाग रहिबो। दिन तापमात्रा सर्वाधिक 35 डिग्री और सर्वनिम्न तापमात्रा 22 डिग्री रही पारे। अन्य पक्षे गतकाली सारा राज्य में तांडव रचिथिला कालबैशाखी। टून सिटी शनिवार संध्यारे घड़घड़ी बिजुली सह प्रबल वर्षा होइतिला। सेहीपरि पारादीप रे पश्चिम झड़ प्रभाव में बिजुली घड़घड़ी सह लागि रहिथिला झड़ तोफान। सेहीपरि पश्चिम झड़र प्रभाव में बारिपदा जाजपुर जगतसिंहपुर महंगा एवं निश्चिंत कोइल रे कालबैशाखी प्रभाव में प्रबल वर्षा पवन सह बिजुली घड़घड़ी वर्षा तांडव होइछे।